तो दोस्तों ये हैं हमारी पिंकी के बच्चे, 5 इसके बच्चे हैं और आप सब ने इसका नाम बताना है कि इनका क्या नाम रखना चाहिए पिंकी के बच्चों का। और माशाल्लाह बहुत ही प्यारे बच्चे हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा जो है ना तेज़ भी हैं। तो ये वाला भी बहुत ही प्यारा बच्चा है। और अब बारी है रैप्टों की। ये रैप्टों की डाइट है, क्योंकि पिंकी जो है उसकी डाइट अच्छी होनी चाहिए, तो इसलिए हम इसको दे रहे हैं इस वक्त गंदम जो है इसकी सेहत के लिए बहुत अच्छी है। तो देख सकते हो आप, सबसे पहले पिंकी आई है अपना दाना खाने के लिए, तो पिंकी खा रही है। और पिंकी के साथ जो दूसरे हैं उसके बेस्ट फ्रेंड हैं वो भी खा रहे हैं, फ्रेंड जो है ना वो भी खा रहे हैं उसके साथ। तो ये हमने अभी रख दिए इनके लिए डाइट अंदर, क्योंकि बारिश लगी हुई थी तो बारिश के अंदर ये थोड़े थोड़े से भीग गए हैं। तो ये सबसे बेहतर है, क्योंकि अपने कमरे के अंदर इनकी डाइट होगी ना, ये सबसे बेहतरीन चीज़ है। ठीक है, तो ये खा रहे हैं इस वक्त अपनी डाइट, दाना कनक का। अस्सलाम वालेकुम भाई फैमिली, सब कैसे हो? ठीक हो? उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे। तो अभी मैं आ चुका हूँ अपने छत पर। ठीक है, रैबिट जो है मेरे अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल फ्रेश हैं, हैप्पी हैं। रैबिटों के बच्चे हैं, एक फीमेल ने बच्चे दिए हैं अभी तक, दूसरी ने तो नहीं दिए। एक फीमेल ने इस तरफ बच्चे दिए हैं और दूसरी जो इस तरफ घर बना रही थी। पिंकी जो है ना, ये देखो आप, मेरे पीछे पीछे आ रही है पिंकी। ये पिंकी ने बच्चे दिए हैं और पिंकी को अभी लगी है भूख। तो पिंकी को भूख लग गई है, पिंकी को चाहिए दाना। क्या बात है, हाँ, पिंकी को भूख लगी है तो पिंकी को अभी देनी है डाइट। तो अभी डाइट देते हैं पिंकी को। और हमारा ब्लैकी जो है, ये कालू बंद है। ब्लैकी जो है हमारी एक्सपायर हो चुकी है, पता नहीं इसको क्या हुआ था, तो वो एक्सपायर हो गई है। और हमारा जो है कालू है वो ठीक है। तो और दूसरी बात, मेरे हाथों पे लगा होगा रंग, एक हमने और काम किया, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, तो जो कलर है ना वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। और आपने कमेंट करके ये बताना है कि प्यारा लग रहा है या नहीं प्यारा लग रहा है। और दूसरी बात, अभी मैं आपको दिखाता हूँ अपने रैबिट के बच्चे। तो दिखाते हैं पिंकी के बच्चे आपको, दिखाते हैं आपको पिंकी के बच्चे। जो पिंकी के बच्चे हैं, आपने कमेंट करके बताना है कि वो भी पिंक होंगे या नहीं होंगे, प्यारे हैं या नहीं। ठीक है, तो अभी चलते हैं अपने पिंकी के बच्चे देखने। माशाल्लाह, तो दोस्तों ये हैं पिंकी के बच्चे। पिंकी के बच्चे जो हैं माशाल्लाह बहुत ही प्यारे प्यारे बच्चे हैं। 5 बच्चे हैं पिंकी के, 5, ये वाले 5 बच्चे माशाल्लाह दोस्तों। तो आप कमेंट करके ये बताना है कि आपको पिंकी के बच्चे कैसे लगे हैं, प्यारे हैं या नहीं प्यारे आपको लगे। ठीक है, तो पिंकी के बच्चे भी जो हैं वो भी पिंक हैं माशाल्लाह। दोस्तों माशाल्लाह पिंकी के बच्चे जो हैं बिल्कुल ठीक हैं। पिंकी इस तरह से इनके ऊपर जो है ना अपने बाल कर देती है, इसी तरह से हम भी इसके ऊपर बाल कर देंगे, क्योंकि पता ना लगे। ठीक है, माशाल्लाह पिंकी के बच्चे जो हैं बहुत ही प्यारे हैं। तो अभी पिंकी के बच्चे को इधर छोड़ते हैं। अभी चलते हैं पिंकी के बच्चों के लिए ना, जो इसकी मम्मा ने इनको फीड करानी है, उसकी सबसे पहले पिंकी की फीड कराते हैं। दोस्तों अभी जो है हम लेके आएंगे पिंकी के लिए डाइट। और पिंकी के लिए डाइट जो है ना वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसने बच्चे दिए हुए हैं, छोटे छोटे से बच्चे हैं। तो सबसे पहले उसकी डाइट। ठीक है, तो अभी चलते हैं पिंकी की डाइट लेने। पिंकी की डाइट डालते हैं, उसके बाद फिर मिलते हैं। तो दोस्तों अभी हमने पिंकी की डाइट जो है ये ले ली है, तो अभी रखते हैं पिंकी की डाइट। ठीक है, क्योंकि उसने प्यारे प्यारे से बच्चे दिए हैं, बहुत प्यारा सा सरप्राइज़ दिया उसने, तो उसके लिए डाइट जो है अच्छी और अच्छी बनती है। तो अभी रखते हैं उसके लिए ये डाइट। ठीक है, ये हम लेके आए हैं उसके लिए दाना, जो गंदम है ना वो इसके लिए बहुत ही बेहतरीन है। गंदम जो है ना उसके साथ इसका ना थोड़ा सा जिस्म जो है फिट रहेगा, क्योंकि ये इसको ना काफ़ी मसला बना हुआ, स्मार्ट बन चुकी है, तो इसलिए हम इसको डाइट रखेंगे। तो अब हम डालेंगे पिंकी की डाइट जी। ठीक है, ये इनके लिए जो प्लेट है वो उसको मैंने साफ़ किया था, थोड़ा सा गंदा। तो अभी इनकी डाइट जो है ये होगी। तो ये है,
ठीक है। पिंकी ने भी खाना शुरू कर दिया है और ये हम रखेंगे इन कमरे के अंदर, क्योंकि ये आराम से खाते रहेंगे दिन को। तो उसके बाद फिर इनको चारा शारा भी रखना है, चारा खाएंगे। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। चलो ये हो गया इनके लिए डाइट। आ जाओ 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 सब रैबिट आ जाओ आ जाओ अभी। तो माशाल्लाह दोस्तों हमारे सब रैबिट जो हैं ये खाना शुरू कर चुके हैं, और डक्स जो हैं ये अभी बाहर हैं। डक्स को अभी मैं इधर लेके आता हूँ, वो भी खा लेंगी। तो इनका काम तो हो गया ख़त्म, क्योंकि ये अभी डाइट खाएंगे, उसके बाद थोड़ा सा घूमें चूमेंगे। तो अभी हम चलते हैं अपने पैरटों के पास और बिजनों के पास। बिजन देखते हैं बिजन क्या कर रहे हैं, उनको भी बाहर निकालना है। तो इनको ये खुद अभी चली जाएंगी। तो अभी हम चलते हैं अपने बिजनों के पास, ठीक है। तो बिजन जो है उसको बाहर निकालते हैं ये। तो दोस्तों ये हमारा कैसा रहा सरप्राइज़, इसको मैंने किया था कलर शाम को, जो मैंने आपको पहले भी बताया हाथों पे लगा हुआ। ये बताना है कि ये कलर कैसा लग रहा है हमारे बिजन को, अच्छा लग रहा है या बुरा लग रहा है, ठीक है। ये आपने कमेंट करके लाजमी बताना है, क्योंकि सिर्फ वीडियो तो देखते हो कमेंट नहीं करते, क्योंकि वीडियो को कमेंट भी किया करो कि अच्छी लग रही है या बुरी लग रही है, ठीक है। तो दोस्तों ये मैंने कलर किया था, जो मैंने आपको बताया पहले भी कि हमारे जो है ना सरप्राइज ऐसा है कि मैंने इसको कलर किया। मुझे तो बहुत प्यारा लग रहा है, आपको प्यारा लग रहा है या नहीं लग रहा है इसको मुझे नहीं पता। ये आपने कमेंट करके लाजमी बताना कि आपको कैसा लगा, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पैरट जो हैं बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह हैप्पी हैं, और पैरटों के बच्चे जो हैं ये नीचे आके बैठे हैं, ये भी बिल्कुल ठीक है। और हमारी एक उधर कबूतरी ने अंडे दिए हुए हैं, 2 अंडे उस तरफ हैं, और हमारी लक्की जो है ये इस तरफ बैठी हुई है, उसने भी 2 दिए। तो ये थी दोस्तों आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। अभी के लिए खुदा हाफिज़।